ଆଉ ତମର ଆଉ କୁନି ତମର କୁନି ଦାନ ସେ ତ ତଳେ କ'ଣ ଲାଗିଲାଣି ପୁରା ଗୋଟେ ଡ୍ରେସ୍ ଗାଇଛି। ଏଇଟା 31 ତାରିଖ ରାତିର ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ୟାକିଂ ଚାଲିଛି। ଆମେ କୁଆଡ଼େ ଆସିଛୁ କ'ଣ କରିଛୁ ସେଇଟା ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଭିଡ଼ିଓ ଆଗକୁ ଦେଖିଲେ ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରିବେ। ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖିବା। गुड मॉर्निंग गाइस। देखो हम माने रेडी हो जाइछु कोडे जाउछु सेटा आको आपण माने जानिबे। देखंतु कंप्लीट लुक देखंतु कंप्लीट लुक जाओ चालू जल्दी कर दियो। अच्छा बोले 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 हम कर ले बोल बोल दिबा। हाँ गुड बॉय। बर्तमान रेडी हो जाइछु खाली कोइबर अछि हम टिके टिके हम एनर्जी ड्रिंक पीबो। अब से कैमरामैन टिके देखंतु और बैक हम बर्तमान रेडी हम चलू कोडे जाउछु आपण मानक सहित डेस्टिनेशन पॉइंट रे पहुंचला पर चलो। पास कर देले देखिए दबा एक पेंगुइन इस देखो पूरी मंदिर कितने सुंदर देखा होछ। वाओ चश्मा दुकान को पाया पड़ो स्टेशन ने पड़े आसला ना आम स्टेशन में पहुँची गलु एंड स्टेशन बहुत बढ़िया लगुला। आकाशटा एत सुंदर देखा जाता चारिपाखर जो दृश्य बहुत बढ़िया लगुला। फोन में कैप्चर करने मस्त लगुला और सहित देखिके ही नजर हटू ना से सब जिन बहुत काम फूल बहुत बढ़िया लगुला। चलते देखा जर्नी बर्तमान स्टार्ट हो गला। जदि आप गेस करते थे कोड़े जाऊँ तो ठीक अच्छे जदि गेस करी ना ताहले आमे पहुँचला परे ही देखा गेलुर फास्ट ट्रेन जर्नी हाय कर देला हाय फास्ट टाइम पे से मुंडरे कैप देके बस को बंधा है ये जना से केबे भी कैप दे ओ ये प्राणी को देखंतु गुडी गीत नथिला गोपबंधुଙ୍କର रह रह रे बाष्पीय सकट रहिजा खणे बाष्पीय सकट देखिबे मु चिलिका चारु चित्रपट। हां सही भलिया से जगहटा भी मु देखि ट्रेन रे। हां बहुत तरह जाई से पड़े देख
ଦେଖନ୍ତୁ ଗାଇସ୍ ଆକାଶ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛି ଆଉ ତା ସହିତ ଏ ଯେଉଁ ଗ୍ରୀନ୍ ଗ୍ରୀନ୍ ବାଲା ଆମର ଭ୍ୟୁ ପୁରା ତା ସହିତ ଏ ଯେଉଁ କୁନୁ ପିଲାଟିର ଭ୍ୟୁ ଆଉ ସେପଟେ ତାର ମାଉଲିର ଯେଉଁ ଭ୍ୟୁ ट्रेन जर्नी देखो कौन ये गोटे थिला दुकानटे तो सेठू एतक सब जिनस आसी जे जहाँ खाइबे आउ गाइस देखंतु बे गाड़ी गोटे जगह रे रही माने ट्रेन गोटे जगह अच्छी और से इंजन नहीं थिंक चेंज हो बोधे पो पे खाली बोतल टे भी आसला म आपन मन को देखि नथली ए बोतल टे देखो से पानी एथरे किया को तो बढ़ा हो से इजीली ओपन आउट यूज करि परजे सेटा गाड़ी छाड़िया पे घंटे 1.5 घंटा लगे बोले आम बसिकी भितर आलू भुजिया चॉकलेट सब आम खाऊले ना केमती कुहुड़ी पागटा पूरा माने पूरा मेघ टाइप देखा जो आम डेस्टिनेशन पॉइंट रे केमती अच्छी बुलाबुली ठीक अच्छी ना काली जाइए राति जो जो ड्रेस सब आने सब पिंधिले आपण मैंने देखिए मो ड्रेसटा भी चेंज करदेली कहीं चिरी जाता भौणीर भी ड्रेस सब जब चेंज करी एक्स्ट्रा गोटे भी ड्रेस आने तो सब पिंधिले आपण मैंने देखिए चलते देखिए कि जी झाल मटर मिल जाता ना बहुत बढ़िया लगा मतलब झाल मटर बहुत भल लगे मुड़ी भी नुह बट खाली सेमती झाल मटर बहुत टेस्ट लगे सिंगड़ा मिर्च सिंगड़ा खाब अच्छी वाला चुपके से कर ही सही पड़ला गाइस देखते बाटर जन झाल मटर मौसा कथा गुड़ा शुणु जो गीत भाया कथा गुड़ा तो बहुत बढ़िया लगुला माइंड भी पूरा फ्री हो जाता कथा शुणिकी कथा शुणिकी लोक मैंने भी हसुले और टिके ना दियंतु खटे खटे अधिक देवे गाइस भल भाव देखो आम आम डेस्टिनेशन पॉइंट रे एक्चुअली पहुँची गलु बहुत जल्दी ही पहुँची जाइलु तो देखते आपण मैंने ये लोकटी भारी खुशी होती कहीं पुआ आगुरी एमती शुएनि एमती जाकी शोची ऑलमोस्ट आम आम डेस्टिनेशन पॉइंट रे पहुँची गलु देखो बुलिया को पिंपल्स गुड़ाकर बढ़िया रैक चले बड़े बुलिया को गला मैंने पिंपल्स टी न बाहर फेसटा सुंदर देखा जाए समस्ते सब झील मैंने यही प्रोब्लेम फेस करते तो
गोटे बुलिया माने एमती फेस बहुत क्लीन थी गोटे बाहर माने बण जंगल टे मुहर बाहरी गले लोक मैंने पुणी जानवे ना बण जंगल सत ना नहीं तोर सेमती के पो पिलांकर भी गोटे मोर भी गोटे बाहर ना आम राज जटक ये माने कोइंसिडेंसटा सब हुए आम सहित डेस्टिनेशन पॉइंट पहुँचला चलते टाटा देखु मो पुओ के निद तो छाड़ुनि जमार 5टार उठिकी से गाधे पाधे नुआ ड्रेस पिंधि गाधे पाधे रेडी होकर मो पुअर नुआ ड्रेस मोर नुआ ड्रेस आ शाड़ी को नहीं पुराना ड्रेस हाय बेबी हाय चल गाइस देखंतु आमे हम डेस्टिनेशन पॉइंट रे पहुंची गलु आपण मन देखि पारथिबे नाटा ट्रेन रहिला आमे चललु हमर जोठी के बुक हेछि जाई कि मु सेटा देखु छी आपण को रिजॉर्ट अपन होटल हम बुक कर हाय बहुत जल्दी आम पहुँची गलु 12टा बेलू कहते पहुँचू बोली कि आम बहुत जल्दी पहुँची जाइए बड़े मजा ही लगुच ठीक अच्छे चलते देखा होटेल पाग ए पूरा खरा हो गला बहुत बढ़िया पाग देला आम होटेल आसीगला बढ़िया सजैछन ना एटा बाहागर फागर अच्छे